एवरीवन वेलकम ऑन आवर यूट्यूब चैनल। मैं कृष्णा सिंह स्वागत करता हूं आप सबको ही अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में बताऊंगा कि जो अभी रेलवे टेक्नीशियन का आपका मेडिकल हो रहा है हर एक जोन में, तो आपका ईयर टेस्ट कैसे हो रहा है। बहुत सारा इसमें आपका कमेंट भी था, बहुत सारे लोगों का कमेंट था कि एक पर्दा है, कम सुनाई देता है, तो क्या होगा, कैसे पास होंगे। तो वो सारा चीज़ मैं इसमें कवर करूँगा। उसके बाद आप लोगों को ईयर से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं होगा। आप टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पे सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं और एक और दो टेलीग्राम है, दोनों को ज्वाइन कर लीजिएगा। दोनों का अलग अलग वैल्यू है, इसलिए दोनों को कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं का। तो ईयर टेस्ट वो क्यों करते हैं ये हम लोग देख लेते हैं। तो ईयर टेस्ट इसलिए करते हैं कि वो देखना चाहते हैं कि आप लोगों को सब कुछ सुनाई सही से दे रहा है कि नहीं। आप लोगों से वर्क करवाने में उन्हें प्रॉब्लम तो नहीं होगा। आपको जो ट्रेन का हॉर्न है या फिर जो आपके स्टाफ बोल रहे हैं, कोई स्टाफ बोल रहे हैं, वो सारा कुछ अब आप अच्छे से सुन पा रहे हैं कि नहीं। इसके लिए ही ईयर टेस्ट होता है, और कोई भी रीज़न नहीं है ईयर टेस्ट होने का। तो वहाँ पे देखिए रेलवे में ईयर जो टेस्ट होता है वो आपका टॉर्च के थ्रू होता है। सबसे पहले क्या करेंगे, मतलब टॉर्च के थ्रू भी, और पहले बताते हैं स्टार्टिंग से वो क्या करेंगे। वो आपको एक रूम में बैठा देंगे या खड़ा करवा देंगे, ठीक है। और उनका एक अटेंडेंट रहेगा, वो आपका कान बंद करेगा, एक कान को बंद करेगा। और जो डॉक्टर रहेंगे या स्टाफ रहेंगे उनके, वो थोड़ा सा दूर जाके, लगभग 10 से 12 मीटर दूर जाके कोई वर्ड बोलेंगे, जैसे 1 2 3 या अपना नाम। तो आपको सुनना है और उसको रिपीट करना है। फिर ये कान को आपको छोड़ देगा, फिर इस कान को ढकेगा वो स्टाफ, और फिर इस कान से सुनना है, ठीक है। 1 मिनट। फिर इंडिविजुअल आपका कान जो चेक होने के बाद, उसके बाद आपका दोनों कान को पर्टिकुलर टेस्ट करने के बाद वो क्या करेगा, आपके दोनों कान को छोड़ देंगे और फिर आपको दोनों कान से सुन के बताना होगा। ये तो आपका हो गया नॉर्मल टेस्ट। उसके बाद क्या करेंगे वो, कि आपके दोनों कान में क्या करेंगे, डॉक्टर टॉर्च जलाकर देखेंगे और देखेंगे कि आपका कान का जो ड्रम है वो सही है कि नहीं, उनको दिख जाता है। और एक चीज़ आप ज़रूर कर लीजिएगा कि आप दोनों ईयर को वैक्स करवा के जाइएगा किसी भी डॉक्टर से। 3-4 दिन पहले वैक्स करवा के जाइए, क्योंकि वैक्स अगर नहीं रहेगा तो आपको वहाँ पे सुनने में भी प्रॉब्लम होगा थोड़ा मोड़ा, और डॉक्टर आपको वैक्स करवाने के लिए भेज देंगे तो आपका टाइम ही बर्बाद होगा। तो वैक्स ज़रूर करवा कर जाइए। उसके बाद बहुत सारे लोगों का कमेंट था कि वो मशीन से भी चेक करते हैं। कि अगर उनको आप पे ट्रस्ट नहीं होगा, अगर उनको कुछ प्रॉब्लम लगेगा तो वो मशीन से चेक करेंगे, जैसे जनरली मशीन से चेक नहीं करते हैं। फिर कुछ लोगों का कमेंट ये था कि मेरा एक ड्रम जो है वो नहीं, मतलब ईयर ड्रम में एक नहीं है, तो उसके लिए आपको वो टाइम देंगे, रीमेडिकल देंगे। आपको बोलेंगे कि 6 महीना का टाइम दे देंगे, बोलेंगे कि 6 महीना के अंदर में आप क्या कर लो कि अपना ये ईयर का ऑपरेशन करवा लो। अगर आप ऑपरेशन करवा लेते हैं तो आपको वो क्या कर देंगे कि आपका प्रॉब्लम कुछ नहीं होगा। उसके बाद डाउनलोड्स, 1 मिनट, हाँ। उसके बाद क्या होगा कि आपको किसी को बोल रहा है कि मुझे एक आँख से कम कान से कम सुनाई देता है, तो आप गौर से सुनिएगा, ईयर वगैरह क्लीन रखिएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर कोई दिक्कत भी होता है तो वो आपको अनफिट नहीं करेंगे, आपको समय देंगे। वही है कि थोड़ा आपका प्रोसेस स्लो हो जाएगा। तो इस टाइप से आपका ईयर का टेस्ट होगा। और बाकी इसी टाइप से आप लोग कमेंट करते रहा कीजिए कि आप लोगों को क्या चीज़ टेस्ट चाहिए, मैं वीडियो बना दूँगा। इसके बाद आपका प्राइवेट पार्ट का आएगा कि प्राइवेट पार्ट का कैसे चेक होगा। तो मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।